एक दिन मछली मार्केट में एक अजीब घटना हुई। एक लड़की संडे वाले दिन मछली लेने मार्केट पहुंची। उसने मछली पसंद की और उसे वह कटवाने लगी, लेकिन तभी उसने एक चीज गौर की। जिस मछली को उसने कटवाने के लिए चुना था उसका पेट कुछ ज्यादा ही फूला हुआ लग रहा था। काफी सोच विचार और अंदरूनी संघर्ष के बाद लड़की की इंसानियत ने लालच पर विजय पा ली। उसने मछली को आजाद करने की ठानी, क्योंकि वह मछली गर्भवती थी। दुकान वाले को लड़की ने पूरे 5,000 रुपए दिए और उसने मछली को खरीद लिया। उसके बाद वह मछली को लेकर सीधे एक नदी में गई। उसने उसे डायरेक्ट पानी में नहीं छोड़ा, बल्कि पहले उसे एक बैग में डालकर पानी के तापमान के अनुसार उसे थोड़ा ढलने दिया। फिर जब मछली सहज हो गई तो उसने बैग खोलकर उसे नदी में छोड़ दिया। लड़की की ऐसी दयालुता दोस्तों वाकई तारीफ के काबिल है। इस दयावान लड़की के लिए एक लाइक तो